दोस्तों ये तोता आज बहुत खुश था क्योंकि इसके अंडे में सारे बच्चे निकलने वाले था। जैसे बच्चे निकलते तभी लकड़ा आकर पेड़ काटने लग जाते हैं और पेड़ काटता देख जंगल के सभी जानवरों में हलचल मच जाती है। सब अपनी जान बचा के भाग रहे होते हैं। तभी तोते का घोंसला गिर जाता है और ये बेचारा उठाने की कोशिश करता है लेकिन पकड़ नहीं पाता, वो नीचे गिर जाता है। तभी ये खरगोश इधर से जा रहा था निकल कर, ये देखता है इसका बच्चा पड़ा है तो ये इसे के दौड़ा जाता है और इसे अपने साथ ले जाने लगता है। साथ ले जाने के बाद इसकी पट्टी वट्टी करता है, दवाई ववाई लगा के फिर ठीक सा हो जाता है कुछ और इसे इसकी माँ के दौरा छोड़ जाता है। ये और उसकी माँ दोनों बहुत खुश थे।